अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरा नाम जुनैद है और मेरे साथ काशान साहब हैं जो कि अपनी प्रॉब्लम जो फेस कर रहे थे वो बताएंगे। आज तीसरा सेशन इनका होना है। अनफॉर्चुनेटली 2 सेशंस हम कवर नहीं कर पाए हैं, तो ये बताएंगे कि इनको क्या इश्यूज आ रहे थे और अब तक 2 सेशंस के बाद क्या इम्प्रूवमेंट है। तीसरे सेशंस के लिए आए हुए हैं ये भी। तो जी काशिम साहब, आप कुछ बताएं। अस्सलाम वालेकुम। काफ़ी टाइम पहले मेरे ये पेन था, काफ़ी पुराना पेन था मेरे ये। तकरीबन ये मेरे झटका था एक्सरसाइज की वजह से, जिसकी वजह से पेन रहता था। या 18 साल तकरीबन हो गए इस चीज़ को। 15 साल तो हो गए एटलीस्ट। और रिसेंटली जो अभी आपने बताया था और पेन हेड। ऐसा था मेरे, अभी रिसेंटली कुछ पिछले महीने की बात है, ऐसा पेन मेरे हो गया था कि मेरी टांगें पैरालाइज हो जाती थी। इतना पेन होता था मेरे कि मेरी जो नसें थी, वो पैर जो थे, मैं सोता था रात में, सुबह उठता तो मेरे पैर काम नहीं करते थे, मुझे पैर हाथ से उठा के रखने पड़ते थे। और लास्ट जो अटैक था वो ऐसा था कि मैं बिल्कुल पैरालाइज मेरी टांगें हो गई थी। उसको तकरीबन ठीक होने में 4 से 5 घंटे लगे थे नॉर्मल होने में। ऐसी हो गई थी कि मैं बगैर सपोर्ट के खड़ा रह सकता था, चल नहीं सकता था, चलता था गिर जाता था। और आपकी एमआरआई रिपोर्ट क्या कहती है? एमआरआई रिपोर्ट ये थी कि जो मेरी लास्ट डिस्क थी L5, वो डिहाइड्रेट हो गई थी, वो बिल्कुल डार्क उसमें दिखा रहे थे। और वो पीछे जो जो नस जा रही होती हैं स्पाइनल के साथ पीछे, वो उसको हिट कर रही थी, वो बिल्कुल टच कर रही थी, उसको दबा रही थी, जो नसें आपकी टांगों में जो जाती हैं। तो इस वजह से वो शियाटिक अटैक हुआ था। शियाटिक नर्व्स उनको कहते हैं, जी। जो नीचे लोअर लिम्स में आपके जाती हैं। और डिस्क बल्ज भी आपका था L4 L5 जी। में, जो कि L4 L5 एमआरआई में था। हमने देखा। तो 2 सेशंस आपके अभी हुए और 2 सेशंस के बाद अब तीसरा सेशन आपका आज होना है। तो किस तरह से आप ये अभी फील कर रहे हैं आफ्टर 2 सेशंस? कुछ इम्प्रूवमेंट्स आई हैं आपकी? हाँ, काफ़ी इम्प्रूवमेंट है पहले से। जो यहाँ सेशन स्टार्ट करने से पहले जो कंडीशन थी उससे काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। पहले मैं बैठ नहीं सकता था ऐसे बगैर सपोर्ट के। मैं बैठता था तो मुझे खड़ा होता था तो मैं झुकी भी रहती थी मेरी कमर, जब तक मैं बेड पे सीधा नहीं लेट जाता था। अब ये है कि मैं बैठता हूँ बगैर सपोर्ट के तो वैसी कंडीशन नहीं होती। और बहुत बेहतर है पहले से कंडीशन। अब ना टांगें पैरालाइज होती हैं और ना जो है वो मेरे पहले ऐसा पेन होता है। थैंक यू। जब आप एक काम करें, आप लेट जाएं लड़ी के, थोड़ा सा मेरा इनको दोबारा चेक करेंगे, सीधा लेटेंगे बिल्कुल। ठीक है, फेस बिल्कुल स्ट्रेट कर लें। 5 साहब आएंगे ज़रा इधर। फर्स्ट सेशन में काफ़ी सिग्निफिकेंट डिफरेंस था, जो कि पहले और दूसरे सेशन में काफ़ी हद तक हमने इसको बराबर करने की कोशिश की, और तीसरे सेशन में और मज़ीद हम इसको करेंगे चेंज। स्टार्ट करेंगे इनको, जो थोरासिक का रीजन है उससे। जी, सांस लें, ब्रीद आउट, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ब्रीद इन, आउट। ओके, अब जो है आप अपने मुझे फेस करके ना अपने लेफ़्ट शोल्डर पे आ जाए। मुझे फेस कर लो। हाँ, पेल्विक एरिया थोड़ा सा आगे आ जाएगा आपका। ये पेल्विक एरिया थोड़ा सा आगे आ जाएगा, और बॉडी को रिलैक्स रखिएगा जैसे आपने पहले सब किया ना। उसको रख सकते हैं नीचे। हाँ, नीचे हो जाएंगे। थोड़ा सा आगे। थोड़ा करीब है। अब आप रोटेट हो गए इस तरफ मेरे राइट। पेल्विक एरिया थोड़ा सा आगे आ जाए।
अब आप अपनी जो है आप काम करें, थोड़ा सा पीछे आएंगे, थोड़ा करीब आएंगे। स्टिफनेस अभी भी है काफ़ी नेक में। ओके, ब्रीद इन, आउट, गुड, रिलैक्स, ब्रीद इन, आउट, ओके, थोड़ा सा आगे उधर बढ़ें, थोड़ा सा और, बस। इसके लिए थोड़ा सा आगे आएंगे, गुड, बस। हाथ वहाँ कर लें। अच्छा, इसको थोड़ा सा टाइट रखिएगा, ठीक है। मस्त, बेहतरीन। आ जाए, आप रिलैक्स हो जाए, थोड़ा सा वॉक कर लें। जी, अभी ये सेशन इनका ख़त्म हो चुका है और अब इनको थोड़ा सा हमने वॉक करवाई थी, क्योंकि वॉक जो है वो बड़ी इसमें इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि स्पाइन जो है आपकी रिकैलिब्रेट हो रही होती है उस वक्त कि जब आप सेशन दे के फारिग होते हैं, तो ये बड़ा ज़रूरी है। तो थोड़ी सी वॉक करा लें आप पेशेंट को। आप थोड़ा सा रिव्यू उनसे फीडबैक ले लेते हैं काशान साहब से। जी काशान साहब, किस तरह का फील कर रहे हैं? जिस तरह से अभी आके बैठे थे, पेन हो रहा था, आपने बताया, तो अभी क्या आप फील कर रहे हैं, किस तरह से फील कर रहे हैं? बहुत बेहतर है। काफ़ी जो स्टक थी ऐसा लग रहा था, लेकिन ये सेशन के बाद बहुत रिलैक्स हुई है। स्टिफ मसल स्टिफ था, आप ये कहना चाह रहे हैं? थोड़ा सा इस ट्रीटमेंट में यूजुअली होता यही है कि आप यूजुअली जो है ना स्टिफ जो मसल्स होते हैं, सबसे पहले आप उन पर वर्कआउट करके उनको थोड़ा सा टेंडर करते हैं, देन आप मैनिपुलेशन जो है वो अप्लाई करते हैं, एडजस्टमेंट। तो बस ये है कि मेरे चैनल्स को आप सब्सक्राइब करें इंशाल्लाह, और जल्द और भी वीडियोस अपलोड की जाएंगी इसी हवाले से इंशाल्लाह। टेक केयर, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।